देखिए किस तरीके से बारिश के होते ही ये गांव के किनारे के खेत का तालाब पानी से लबालब भर गया। पानी के भरते ही यहाँ पर एक पूरी एक्वेटिक बर्ड की फैमिली कुनबे सहित फीडिंग और स्विमिंग के लिए विचरण कराई है और अपना पूरा लुत्फ उठा रही है।